Okay, now, Bismillahirrahmanirrahim. Sorry, in Allah, who's most merciful and mighty. Aaj ka jo hamara topic hai, sales of goods mein, carriage of goods, jo, carriage of goods by C in 1925, jo act hai carriage of goods ka. Carriage of goods, جس طرح ہم نے کل بات کی کیریئر اور کیریج آف گوڈس, کیریئر وہ ہوتا ہے جو ہمارا جو سامان جو ہوتا ہے ہم اس کو حوالہ کر دیتے ہیں, تو اس کو سینڈ کرنا کسی جگہ پر پہنچانا, تو پھر ہم اس کے ساتھ ایک کنسائن جو بندہ اسے گوڈس دیتا ہے وہ کنسائنر ہوتا ہے اور دونوں کے درمیان ایگریمنٹ ہوتا ہے, اس ایگریمنٹ کو ہم کہتے ہیں کنسائنمنٹ. وہ کنسائنمنٹ ہوتا ہے اور جہاں کہ جس بندے کی جس کو پہنچانا ہوتا ہے اس کو ہم کہتے ہیں کنسائنی, جس کے لیے یہ گوڈس مطلب جس کو پہنچانا ہوتا ہے جہاں پر. اچھا, یہ جو کیریج آف گوڈس ہوتا ہے یہ جو ہم سینڈ کرتے ہیں, مائٹ یو ہیو سین, آپ لوگوں نے بہت سی چیزیں دیکھے ہوں گے کہ کارگو, اگر آپ کا نام آپ نے سنا ہوگا کارگو, جو بندرگاہ سے جو ہے بڑے بڑے شپس ہوتے ہیں جو ایک ملک سے دوسرے ملک کی جو گوڈز ہوتا ہے وہ ٹرانزٹ کرتے ہیں, صحیح ہے. آپ لوگوں نے یہ بھی سنا ہوگا جو ٹرانزٹ کرتے ہیں, جو ہم ٹرانزٹ کمپنیز, بہت سی ایسی کمپنیز ہوتے ہیں جو ایکسپورٹ امپورٹ کی کام کرتے ہیں, صحیح ہے, جو ایکسپورٹ کرا دیتے ہیں یا جو امپورٹ کراتے ہیں. ہمارے پاس ڈفرنٹ وے آف ٹرانزیکشن ہے, ٹرانزٹ آف گوڈس ہے, جہاں پر ہم اپنے گوڈس کو جو ہے وہ ٹرانزٹ کر سکتے ہیں. ان میں سے ایک ہی ہے, وہ کیا ہے, وہ ہم کہتے ہیں کیریج آف گوڈس بائی سی. سی کے ذریعے سے ہم اپنے گوڈس کو ٹرانزٹ کر سکتے ہیں. ہمارے پاس بائی لینڈ بھی ہے اور ہمارے پاس بائی ایئر بھی ہے. جہاں اگر ہم دیکھ لیں, ہمارے پاس موسٹ اکنامیکل جو پڑتا ہے وہ بائی سی پڑتا ہے, کیونکہ اس میں رسک ہے لیکن اس میں اس کا کاسٹ کم ہے. رسک اس میں ہے کہ کاسٹ اس میں کم ہے, اس لیے لوگ زیادہ تر کوشش کرتے ہیں کہ ان کی ٹرانزٹ جو ہے وہ بائی سی جو ہے ایک ملک سے دوسرے ملک تک پہنچا سکے, کیونکہ اگر ہم بائی ایئر ٹرانزٹ کر لیں تو اس کے اوپر زیادہ کاسٹ آئے گا بہ نسبت بائی سی اور بائی لینڈ. تو کیونکہ وہاں پہ بائی ایئر جب ہم گوڈس کو ٹرانزٹ کرتے ہیں دوسرے ملک میں, وہاں پہ کاسٹ کوئکلی پہنچ جاتا ہے, مارکیٹ میں آپ کے پروڈکٹ جلدی پہنچ جاتا ہے, لیکن اس کے اوپر ایئر کاسٹ بہت زیادہ ہوتا ہے. تو اس لیے ہم اپنے گوڈس کو ٹرائی کرتے ہیں کہ یار اس کو ہم کیا کر لیں, بائی کس کی تھرو پہ کر لیں, بائی سی اس کو ٹرانزٹ کر لیں, ایک ملک سے دوسرے ملک کو بائی سی ٹرانزٹ کر لیں. اسی ایکٹ, یہ 1990 یہ کیریج آف گوڈس بائی سی ایکٹ جو ہے 1925 میں اس کو فورسیبل لایا گیا, لیکن یہ بھی کنٹینٹس, لیکن یہ جو اٹ کنٹینز دا بل آف لینڈنگ ایکٹ 1856, لیکن یہ جو ایکٹ ہے تو کیریج آف گوڈس بائی سی جو ہے یہ شامل ہے کس چیز میں, جو بل آف لینڈنگ ایکٹ میں. یہ بل آف لینڈنگ ایکٹ کیا ہے, بل آف لینڈنگ ایکٹ وہ ایکٹ ہے جس میں جو شپر ہوتا ہے, شپر جو آنر آف شپ ہوتا ہے وہ کیا کر لیتا ہے, ایک ڈاکیومنٹ ایشو کر لیتا ہے, کس کو, وہ ایک ڈاکیومنٹ ایشو کر لیتا ہے ایک کنسائنر کو. اس ڈاکیومنٹ میں کیا ہوتا ہے, اس ڈاکیومنٹ میں یہ ہوتا ہے کہ میں نے آپ کی گوڈ جو ہے وہ ریسیو کر لیا, ایک ثبوت کے طور پر, ایویڈنس کے طور پر وہ اس کو ڈاکومنٹیشن دے دیتا ہے. اس کو کہتے ہیں لینڈنگ بل, بل آف لینڈنگ ایکٹ, بل آف لینڈنگ یہ ایکٹ ہوا. لیکن اس کے اندر ہی ہم نے کیریج آف گوڈس کے بارے میں بات کرنا ہے, کیونکہ کیریج آف گوڈس از اے پارٹ آف بلڈنگ ایکٹ, بلڈنگ بلنگ بل آف لینڈنگ ایکٹ اس کی پارٹ ہے. تو اس میں ہم نے اس کو جو فرائٹنگ ہم کہتے ہیں, اس کا جو ایگریمنٹ ہوتا ہے آن دا بیس آف گوڈس کا ہوتا ہے, جو گوڈس کو ٹرانزٹ کیا جاتا ہے اس کے اوپر یہ ایگریمنٹ ہوتا ہے. اس میں اگر ہم دیکھ لیں, اس کانٹریکٹ آف فریٹمنٹ, اس کو ہم کہتے ہیں کانٹریکٹ آف فریٹمنٹ. اس کانٹریکٹ آف فریٹمنٹ میں دو لوگ شامل ہیں, ایک ہوتا ہے کنسائنر, دوسرا ہوتا ہے شپر آنر, شپ آنر. ایک ہوتا ہے کنسائنر, دوسرا ہوتا ہے شپ آنر. مثال کے طور پر اگر آپ اپنا کوئی بھی مال یہاں سے ٹرانزٹ کرنا چاہتے ہیں آسٹریلیا, صحیح ہے, تو یہاں پہ پشاور میں یہاں پہ آپ نے کسی بھی ایکسپورٹ امپورٹ کمپنی کے ساتھ ملنا ہوگا. ابھی آپ کا اور اس کا کوئی, وہ تو الگ باتیں ہیں, وہاں پہ آپ اس کو حوالہ کر دیں گے اپنے سارے گوڈس, لیکن یہ جا کر سارے گوڈس کو ٹرانزٹ کر دے گا کہاں پہ, مطلب وہاں پہ لے جائے گا اسلام آباد کے جو کراچی کا جو پورٹ ہے وہاں پہ, اور جن کی جو بندہ وہاں پہ ایک وہ جو ایجنٹ ہے, وہ ایجنٹ جا کر وہ شپ آنر کے ساتھ بات کرے گی, تب جا کے آپ کی گوڈ جو ہے آگے ٹرانسفر
हो जाएगा। लेकिन ऐसा है, जब ऐसा होता है तो वहां पे आपके ऑस्ट्रेलिया आपकी माल को पहुंचा, लेकिन इसके साथ डॉक्यूमेंटेशन भी होता है। यहां से आपके पास जितने भी गुड्स है, आपने कॉन्टिनेंट में जितने भी गुड्स डाला हुए हैं, उस सब की आपने लिस्ट ऑफ उस गुड्स बना, उसकी सब की आपने लिस्ट बनाना होगा, उसमें क्या क्या चीजें हैं, क्योंकि का इस शक्ल में कार्गो में अनलॉफुल चीज को ट्रांजिट नहीं की जाती। क्योंकि अगर आपने यहाँ पे अपने गुड्स को ट्रांजिट करना है बिरूनी मुल्क, तो यहाँ से अगर आप उस अपने कंटेनर्स को आप सील करते हैं, तो आगे जाकर कराची में वहाँ पे दोबारा इस सील को अनसील करके उसको देखा जाएगा कि इसमें है क्या, कि कोई तो अनलॉफुल चीज़ तो नहीं है, इसमें स्कैनिंग की जाएगी कि कोई ख़राब चीज़ तो नहीं है। अगर क्योंकि अगर आपने बाहर मुल्क कोई गुड्स पहुंचाना है, तो उसमें एक्सपायरी डेट को चेक किया जाता है, उसमें इंग्रेडिएंट्स को चेक किया जाता है, उसकी क्वालिटी को चेक किया जाता है कि आप वहाँ पे अच्छी, क्योंकि वहाँ के टर्म्स ये है कि अगर यहाँ पे अगर वहाँ पे यूरोप में आप ट्रांजिट करना चाहते हैं, तो वहाँ पे आपने प्रोडक्ट फाइनेस्ट भेजना होगा, वो प्रोडक्ट आपने भेजना होगा जो अच्छी क्वालिटी का हो, बेस्ट क्वालिटी का हो। क्योंकि एशिया मुल्क में तो जो भी क्वालिटी का चले वो तो चल जाएगा, कोई मसला नहीं, लेकिन वहाँ पे दे आर कॉन्शियस अबाउट क्वालिटी, आपने क्वालिटी को ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर करना होगा। लेकिन अगर आपने वहाँ कॉन्ट्रैक्ट करना होगा, मतलब माल ट्रांजिट करना होगा, तो इस कॉन्ट्रैक्ट में दो लोग होते हैं, एक होता है जो कंसाइनर जो गुड्स देता है, दूसरा होता है शिपर, शिप ओनर कौन होता है, जो शिप का मालिक है वो होता है। लेकिन इस दोनों की कंसंट्रेशन क्या है, पेट, इन दोनों की कंसंट्रेशन क्या है, पैसा। क्योंकि ये माल देता है इसे भिजवाने के लिए, ये रिसीव करता है, लेकिन पे जो होगा इसने देना होगा, वेदर द पेमेंट इट विल बी पेड इन एडवांस या आफ्टर द डिलीवरी, या डिलीवरी की बात होगा या एडवांस में होगा, क्योंकि ऑन द बेसिस ऑफ एग्रीमेंट होगा। अगर आप उसे जानते हैं या आपके साथ उसका ताल्लुक है और आप उसे जानते हैं, वो आपको जानता है, तो डेफिनेटली वो पहले डिलीवर कर देगा, डिलीवर के बाद आप उसे पैसे देंगे, या कुछ डाउन पेमेंट आप उसे देते हैं, 1 लाख या 2 लाख या 3 लाख या 10 लाख या 50 लाख, जितना अमाउंट आप डिलीवर करना चाहते हैं, तो आप उसकी कुछ अब डाउन पेमेंट देते हैं, और द रेस्ट ऑफ पेमेंट आप जब वहाँ पे गुड्स रिसीव होता है, और द रेस्ट ऑफ पेमेंट आप उसे दोबारा दे देते हो, जिनमें मेन कंसिडरेशन जो क्या है, ये क्या है, पेड का। हमने बिल ऑफ बेलमेंट में हमने कहा था, क्या कहा था, कि हम गुड्स को डिलीवर करते हैं, जो भी अशिया के किसी को डिलीवर करते हैं, लेकिन उसमें एक खास कंसिडरेशन होता है, कंसिडरेशन ऑफ रिपेयरिंग होता है, या सूट बैकिंग होता है, जो भी कंसिडरेशन होता है। लेकिन यहाँ पे ट्रांजिट करना हमारा एक ही कंसिडरेशन है कि पैसा, ट्रांजिट करो, पैसा दो, दैट इज द मेन कंसिडरेशन। कंसिडरेशन इसमें क्या है, पेड कंसिडरेशन। जो यहाँ से जो पेड कंसिडरेशन है, इसके लिए हमने डॉक्यूमेंटेशन बनाना होगा, फॉर्मल डॉक्यूमेंट्स कंटेंस, जिसके ऊपर हमने टर्म्स इन एग्रीमेंट्स क्या करना होगा, मेंशन करना होगा। क्योंकि जब पैसे दोनों की तरफ से एग्रीमेंट हो जाता है, तो वो दोनों साइन करते हैं एक डॉक्यूमेंट के ऊपर, वो डॉक्यूमेंट को हम कहते हैं हम उसे कहते हैं चार्टर पार्टी। वो डॉक्यूमेंट होता है जिसमें दोनों पार्टी उस पर साइन करते हैं उन टर्म्स और एग्रीमेंट को देखकर। नो, अगर हम देख लें, एन एग्रीमेंट इन रिटन द पर्पस ऑफ हायरिंग होल और अ पार्ट ऑफ शिप, अ पर्सन हु हायर शिप और इज कॉल्ड चार्टर। जो बंदा जिसने भी शिप को हायर किया हुआ है, अभी बात सुनो, ऐसा है कि आपने माल को ट्रांजिट तो करना है, लेकिन आया जो शिप है कंप्लीटली शिप आपका होना चाहिए, आप उसको हायर करना चाहते हैं, या उसकी एक पार्ट को आपका, ये है ना, शिप तो बहुत बड़ा है, सही है, उसमें आपका ज़्यादा बात है। अगर आप एक बड़ा बिजनेसमैन है, अगर आप एक ह्यूज बिजनेसमैन है, आप सारे यूरोप को कैप्चर कर आपने कैप्चर किया हुआ है, तो आप ज़ाहिर बात है ट्रांजिट जो है वो बड़े पैमाने पे करेंगे, तो ज़ाहिर बात है आप ओवरऑल होल शिप को हायर करेंगे ना। अगर आपने होल शिप को हायर किया है या हाफ शिप को हायर किया हुआ है, आपने पेमेंट उतना ही करना होगा। बास टाइम ऐसा होता है कि हम हाफ शिप को हायर करते हैं, उसके हाफ जगह पे अपने माल को रखते हैं, लेकिन बाकी जो है बच जाता है। हम फिर भी अगर आप किसी और को नहीं छोड़ने देते, तो आपका ट्रांजिट किस तरह होगा, आप सारे शिप की पेमेंट पे करेंगे। लेकिन दूसरी बात यह है कि आजकल जो होता है किस तरह, अगर हमने एक कंटेनर दो कंटेनर होते हैं, क्योंकि शिप ने आपने बड़े बड़े कार्गो का शिप तो देखा होगा, वो बड़े बड़े कार्गो का शिप है जिसमें 100 से 200 से ज़्यादा उसमें कंटेनर्स होते हैं, आपको दूर से लगता है कि डब्बे हैं, लेकिन वो क्या है, वो यार द ह्यूज, क्योंकि वो शिप बहुत बड़ा होता है, तो उसमें वो कंटेनर्स रखे होंगे। लेकिन ये कंटेनर जो होते हैं, हर
जो किसी के हर बिजनेसमैन का अलग अलग है ये कंटेनर्स, क्योंकि बाज़ औक़ात ऐसे होता है आप नहीं चाहते, आप कहते नहीं यार इस तरह मैं ट्रांजिट नहीं करना चाहता, एक शिप को हायर नहीं करना चाहता, मैं ऐसे ही कॉमनली भेजना चाहता हूँ। फिर आपने क्या करना होगा, आपने इंतज़ार करना होगा तब तक ये शिप भर जाए सारे, मतलब एक जगह पर ये जो प्लेस है, मतलब ऑस्ट्रेलिया है, कनाडा है, यूरोप, जो यूरोप में जो भी मुल्क है, इस एक जगह को अगर आप ट्रांजिट, क्योंकि ये शिप सिर्फ उसी जगह तक, वही जगह जाएगी, वही पोर्ट में आपकी माल को क्या डिलीवर की जाएगी, तो आपने इस शिप के लिए फिर वेट करना होगा जब तक ये और लोग आकर इसमें शिप में क्या कर लें, अपनी गुड्स ट्रांजिट कर दें वही जगह पर, सिमिलर जगह पर ट्रांजिट करें, तो फिर आपके लिए आसानी होगी, क्योंकि रास्ते में ये तो रोका गया नहीं, ये तो एक बंदरगाह से दूसरी बंदरगाह डायरेक्टली वहाँ पे जाएगी, क्योंकि रास्ते में तो ये तो रोकता नहीं है, किसी और बंदरगाह में तो ये रोकता नहीं है। सही है, तो क्या है कि अगर आपने हाफ किया है या मुकम्मल हाई किया हुआ है, यू हैव टू पे फॉर दैट, आपने पे करना होगा। लेकिन इसमें जो हमारे पास है चार्टर है, अगर आप चार्टर करते हैं, चार्टर का मतलब क्या है, ऑनर, यू वॉन्ट टू बी एन ऑनर ऑफ द अ पर्टिकुलर थिंग। देखो यहाँ पे अगर आप किसी चीज़ का चार्टर होना बनते हैं, हमारे पास डिफरेंट काइंड ऑफ चार्टर है, हमारे पास यहाँ पे तीन किस्म के चार्टर है, 1, 2, 3। वियाश चार्टर, वियाश चार्टर का मतलब क्या है, पार्टिकुलर प्लेस, आप इस, देखो आप ऑनरशिप हायर करना चाहते हैं, आप अपना ये शिप जो है अपने ऑनरशिप में लेकर आना चाहते हैं, आप कहते हो आई वॉन्ट टू बी वियाश चार्टर, मैं बनना चाहता हूँ क्या, वियाश चार्टर, वियाश चार्टर वो बनना चाहता है कि यार मैं इस ऑनर में जाऊँ जिस तरह चाहूँ, इस शिप को मैं चला सकूँ, तो वो आपका जिस पोर्ट से, इस पोर्ट से अगर ये रवाना हुआ तो इस पोर्ट तक आप इसका ऑनर है, किस तरह चलेगा किस तरह नहीं चलेगा, तो आप इस शिप के क्या है, ऑनर है, इसको हम कहते हैं वियाश चार्टर। चार्टर वो होता है कि जब एग्रीमेंट साइन होता है वियाश के बेस पे, वियाश का मतलब क्या, पर्टिकुलर प्लेस तक, कि एक बंदरगाह से दूसरी बंदरगाह तक पहुंचने में इस दौरान आप इस शिप की मालिक है, आप इस शिप की ऑनर है, इस टाइप ऑफ ऑनर को हम कहते हैं, इस टाइप ऑफ चार्टर को हम कहते हैं वियाश चार्टर, इसको क्या कहते हैं हम, वियाश चार्टर। दूसरा हमारे पास है टाइम चार्टर। टाइम चार्टर क्या है कि हम देखते हैं कि यार हमारा शिप कितने महीनों में पहुंचता है, सही है, अगर हफ्तों या महीनों में, तो हम उतनी ड्यूरेशन की ऑनर है इसकी, हम कितने ड्यूरेशन की, अगर एक महीने में ये शिप वहां तक पहुंचता है तो दैट अ पर्सन इज ऑनर ऑफ दैट ड्यूरेशन, उसी एक महीने का वो ऑनर होगा, इसको क्या कहते हैं, फॉर द स्पेसिफिक पीरियड ऑफ टाइम, ही विल बी कॉल्ड एन ऑनर फॉर द स्पेसिफिक पीरियड ऑफ टाइम, चार्टर बाय डिमाइस। अच्छा, ये डिमाइस का वर्ड जो है ये डिफरेंट चीजों, मतलब डिफरेंट मीनिंग देता है, इसका मीनिंग क्या है, डेथ, इसका मीनिंग है डिसीज, सही है, इसका मीनिंग है स्लीप, सही है। तो अगर हम कह दें तो इट इज द, अगर हम एक इसको अपनी इसकी कंसेप्ट से देख लें तो इसको हम ये कहते हैं फॉर अ शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम, ये ऑनर होगा फॉर अ शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम, फॉर नॉट फॉर अ लॉन्ग टाइम, बस एक कुछ महीने कुछ हफ्तों के लिए ऑनर होगा, मतलब ये जरूरी नहीं है कि वो उसकी जो कार्गो है वो वहां तक उस बंदरगाह तक पहुंच ही जाए, नहीं जरूरी नहीं है, लेकिन ये फॉर अ शॉर्ट टाइम क्या होगा, फॉर शॉर्ट टाइम ऑनर होगा, जब तक अगर रियल ऑनर मौजूद नहीं है सो दैट पर्सन चार्टर विल बी द ऑनर, रियल ऑनर आ गया तो ही विल नॉट बी कंसिडर्ड ऑनर, तो उसको ऑनर कंसिडर नहीं की जाएगी। तो ये कुछ काइंड्स थे काइंड्स ऑफ चार्टर का, चार्टर जो वो बंदा जो शिप को हायर कर लेता है, जो ऑनर ऑफ शिप बनता है फॉर अ मंथ, फॉर अ स्पेसिफिक टाइम पीरियड और फॉर शॉर्ट टाइम। हमारे पास जो दूसरी वो है क्लासेस ऑफ चार्टर पार्टी। ये चार्टर पार्टी की क्या है क्लासेस है, क्लासेस मतलब डॉक्यूमेंटेशन हम करते हैं। डॉक्यूमेंटेशन जब हम करते हैं तो हमने किन किन चीज़ों का ख्याल रखना है, अगर हमने शिप ऑनर के साथ, और हम चार्टर हैं, हम शिप ऑनर के साथ क्या करते हैं, एग्रीमेंट करते हैं, तो एग्रीमेंट में हमने इन चीज़ों का ख्याल रखना है, नेम ऑफ द पार्टी और शिप, जिसका शिप है उसका नाम और कौन सी शिप है उसका, क्लॉज ऑफ चार्टर पार्टी। क्लॉज ऑफ चार्टर पार्टी का मतलब क्या है कि ये गुड्स जो है किस पर्पज के लिए ट्रांजिट किया जाता है, ये गुड्स जो है किस पर्पज के लिए ट्रांजिट किया जाता है। क्लॉज ऑफ द शिप मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि आपने
देखना होगा कि यार ये शिप जो है या इस पर्पस के लिए ही है या नहीं। शिप तो बहुत बहुत ज़्यादा है, तो क्या ये कार्गो के ही शिप है, इसी पर्पस के लिए है जिसको मैं यूज़ करता हूँ अपने ट्रांजेक्शन के लिए, क्या इसी पर्पस के लिए है। तो नाउ इट का मतलब क्या है कि ये किट किस टाइम में ये डिलीवर होगा, कितने ड्यूरेशन ऑफ टाइम में डिलीवर होगा। अगर आपको पता लगाओ इसका कब भी, अगर आप देखो, अगर स्मॉल थिंग्स पे देखो, अगर आप अपना कोई चीज़ डिलीवर करना चाहते हैं यहाँ से इस्लामाबाद या कराची, तो यहाँ से आपको ट्रैकिंग नंबर दी जाती है। वो ट्रैकिंग नंबर आप अपने क्या कर सकते थे गूगल में जाकर उसी वेबसाइट में अंदर आप ट्रैकिंग नंबर के थ्रू पे अपने गुड्स की लोकेशन को मालूम कर सकते हैं कि अभी हमारा जो गुड्स है कहाँ पे है। तो इसी के ऑन टाइम का नाउ एट का मतलब क्या है कि जो डिलीवरी ऑफ टाइम है ये कब तक होगा, या ये शिपमेंट जो होगा, या ये आपका जो शिप है ये कब अराइव होगा। नेक्स्ट जो है सी वर्थनेस एंड फिटनेस। अभी सी वर्थनेस एंड फिटनेस आपने ये भी देखना होगा कि ये जो ये शिप है ये शिप को जब जिसके ऊपर मैं अपनी जो गुड्स को ट्रांजिट करना चाहता हूँ ये कितना मजबूत और फिट है। ऐसा ना हो कि दरमियान में ये शिप जो है मतलब किसी नुकसान का बायस बने या ख़राब हो जाए। तो आपने ये भी एनालाइज करना होगा, देखना होगा कि जो ट्रांजिट में करता हूँ, जिस शिप के थ्रू मैं ट्रांजिट करता हूँ, हाउ मच दैट सीवर्डनेस एंड फिटनेस, ये कितना फिट है। पोर्ट ऑफ लोडिंग का मतलब क्या है, मतलब ये है कि आपका शिप जो है, अगर आपका क्या है, अगर आप चार्टर्ड हैं और आप शिप ऑनर के साथ आपने एग्रीमेंट किया हुआ है, तो उसको पोर्ट ऑफ में आपने उसको बताना होगा कि ये कब लोडिंग हम इसमें स्टार्ट करेंगे, कब आपका शिप क्या होगा पोर्ट में मौजूद होगा जहां हम क्या करेंगे अपनी लोडिंग कर लेंगे। तो क्या होगा, फुल एंड कंप्लीट कार्गो, जिसका मैंने कहा कि आया आप मुकम्मल कार्गो को लेना चाहते हैं या पार्टली होगा। आप सारी शिप जितने भी शिप है जितने बड़ा शिप है उस सारे प्लेस को आप एक्वायर करना चाहते हैं या अ पार्ट को, ये आपकी उसके पास उसके साथ एक टर्म्स में एग्रीमेंट होगा। नेक्स्ट वी हैव ले डेज और डिमोरेज। ले डेज एंड डिमोरेज का मतलब क्या है, ले डेज का मतलब क्या है, शिप ऑनर ने आपको अलाउ किया है कि आप 3 दिन में अपना गुड जो है वो लोड कर सकते हैं। ले डेज का मतलब क्या है, आपको चार्टर को अलाउ किया गया है कि विद इन 2 या 3 या 4 डेज आप अपना क्या कर सकते हैं, अपना गुड़ जो है वो लोड कर सकते हैं। अगर इसकी 3 दिन और 4 दिन के अलावा बात ज़्यादा बढ़ी तो आपने क्या पे करना होगा, डीमोरेजेस का मतलब क्या है, यू हैव टू पे द डैमेजेस, क्योंकि आपको अलाउ की जाती है, क्योंकि वहाँ पे आपको एग्रीमेंट में ये शो किया जाता है कि यू आर लाइबल फॉर 3 या 4 या 5 डेज दैट यू कैन लोड योर गुड्स। इफ इट डिलेज अगर ये डिले हो गया, यू आर रिस्पॉन्सिबल फॉर द डैमेजेस, फिर आप रिस्पॉन्सिबल होंगे डैमेजेस के लिए। नेक्स्ट जो है, क्योंकि एक अगर जितने ज़्यादा टाइम वहाँ पे पोर्ट पे गुजारेगा उतना ही ज़्यादा उसके ऊपर कंजम्पशन वो आएगी, एक्सपेंसेस आएगी। नेक्स्ट वी हैव पेमेंट ऑफ फ्रेट का मतलब क्या है, यहाँ पे क्या है, चार्टर लाइबल है कि वो गुड्स को जो लोड कर रहा है उसका पेमेंट कर दे, क्या कर ले, उसकी पेमेंट या एडवांस में कर दे, या कुछ डाउन पेमेंट दे दे, एडवांस में कुछ दे दे, या डिलीवरी की बात दे दे, क्योंकि एग्रीमेंट में दोनों के दरमियान, शिप ओनर के दरमियान और उसके दरमियान जो टेप आता है, या वो कहते हैं कि यार डिलीवरी करने के बाद दे दो या अब दे दो, कुछ डाउन पेमेंट दे दो, सही है। लेकिन कुछ जब एग्रीमेंट मतलब क्या है कि चार्टर ने पे करना होगा। नेक्स्ट वी हैव सीज शिपर ऑनर अलाइन। शिपर ऑनर अलाइन का मतलब क्या है, ये जो डॉक्यूमेंटेशन में ये जिक्र होता है उसको कहा, अगर उसको चार्टर को ये शिपर ऑनर कह देता है, क्या कहता है कि आपकी मेरा अलाइन जो है आपकी गुड्स के ऊपर है, जब तक आपने पैसे मुझे नहीं दिए हैं मैं आपकी क्या कर लेता हूँ, मैं आपकी कंसाइनी को आपकी गुड्स
नहीं दूंगा। आपने पैसे पे करना होगा, देखो आपने डाउन पेमेंट तो करना होगा, आपने डाउन पेमेंट की कार को चला सही है, पहुंचने के लिए महीने या दो महीने तो मतलब मांगता तो है ना, मतलब एक महीने या दो महीने में, तो इसी दौरान आप अपना क्या कर दे, आप अपना एरियस जो है या बकायदा जो है वो क्लियर कर दे। अगर नहीं किया तो वहां पे कंसाइनी को, आपके कंसाइनी को क्या क्या होगा, डिलीवर नहीं की जाएगी उसको। आप डॉक्यूमेंटेशन तो देंगे, आप डॉक्यूमेंटेशन पार्सल करेंगे अपनी कंसाइनी को कि फलाना दिन पे ये ट्रांजिट आ रहा है, लेकिन अगर आपने पेमेंट डिक्लेरेशन नहीं की है तो दैट विल बी डिफिकल्ट फॉर यू टू गेट योर गुड्स, आप अपना गुड्स मुश्किल से लेंगे। नेक्स्ट वी हैव क्या है, सीजर क्लॉज। सीजर क्लॉज क्या है, सीजर क्लॉज ये है एग्रीमेंट में जो ही देखो जो ही गुड्स जो है लोड हो गया, जो ही गुड्स लोड हो गया यहां पे चार्टर रिस्पॉन्सिबल हो गया पेमेंट का। क्या है सीजर, यहां पे सीज होता है किसका, ऑनरशिप किसका सीज होता है, यहां पे चार्टर का ऑनरशिप सीज होता है जो ही उसने गुड्स लोड कर दिया, सो ही विल बी नो मोर टू डू एनी अदर एक्टिविटीज, वहां पे तो इसको पे करना होगा जो लोडिंग का खर्चा होगा। नेक्स्ट वी हैव एक्सपेक्टिंग एक्सेप्टल एक्सेप्टेड पर्स। पर्स का मतलब क्या है, PERIL पर, पर्स का मतलब क्या है, पर्स का मतलब है समंदर की लहरें, समंदर की लहरें। अगर समंदर के अंदर कुदरती आफात की वजह से, समंदर की लहरें जो है झूमने लगी और तेजी से और इसी दौरान आपकी शिप जो है वो गिर गई, तो यहाँ पे आप जो है जो शिप ऑनर है वो लायबल नहीं होगा डैमेजेस को पे करना, क्योंकि उसकी अपनी शिप भी वहाँ पे गर्क हो जाता है, तो डेफिनेटली सो ही विल बी नॉट लायबल टू repay the goods of that particular person. The last one क्या है, delivery of goods in a usual manner. Delivery of goods जो होगा वो एक usual manner पे होगा, दोनों के दरमियान जो concern होगा वो time duration collect कर set करेंगे कि फलाना time पे ये पहुँचेगा, तो दोनों agreement करके sign करके वहाँ पे documentation किया जाएगा। तो यहाँ पे हमने क्या करना है कि अपने जब भी ship में शिपर ऑनर और चार्टर दोनों के दरमियान एग्रीमेंट होता है और एग्रीमेंट में इन चीज़ों का ख्याल रखना होगा और इसी के ऊपर दोनों के मुतफ़िक़ा होंगे और साइन किया जाएगा, क्लियर है। तो यहाँ पे हमारा क्या होगा, सी कैरेज ऑफ गुड्स बाय सी जो है वह तकमील हो जाएगा। फिर आगे हम पढ़ेंगे ऑनरशिप ऑफ द चार्टर, ऑनरशिप ऑफ द शिप ऑन ऑनर, ये हम पढ़ेंगे, फिर इस चैप्टर हम वाइंड अप कर देंगे, क्लियर है। सो दैट्स ऑल फॉर टुडे।